खाली बारिश भी हो रही है अभी। क्या हुआ? बोला सुबह कैसे लाया यहाँ से? अरे दोनों टाइम इशू था भाई, चलाते टाइम भी होता है गाड़ी, कल एक बार बैंक जाने लगी तो फिर पता है। असली राइडर बन गए अभी तुम लोग। लद्दाख के लिए रेडी? लद्दाख तो एनी टाइम रेडी। गाड़ी चला के मज़ा आ गया। हाँ
पानी आ गया।